स्वस्थ तन स्वस्थ जीवन के साथ मैं मनोज सक्सेना आपके साथ हूं और हमेशा की तरह डॉक्टर सचिन चित्तावार मेरे साथ हैं। डॉक्टर साहब, पिछले दिनों हमने जो कार्यक्रम दिए उसमें बहुत सारे हमारे श्रोताओं के फोन हमारे पास आ रहे हैं। सबने अपनी अपनी समस्याओं को हमसे बांटा है, साझा किया है। विगत दिनों जो सबसे ज्यादा फोन हमारे पास जिस समस्या को लेकर आए और वह विषय है रात को सोते समय जिन लोगों को खर्राटे आते हैं या बार बार पेशाब जाना पड़ता है या नींद नहीं आती है, बेचैनी होती है। इस संबंध में आप क्या कहना चाहेंगे? देखिए, बड़ा ही प्रासंगिक प्रश्न है। आजकल आप समाज में देखेंगे कि रात में सोते समय हस्बैंड वाइफ एक दूसरे से कंप्लेंट करते हैं कि आप बहुत खर्राटे लेते हैं या आप बहुत खर्राटे लेती हैं, इसके कारण हमारी भी नींद बराबर नहीं हो पाती। सामान्य तौर पे देखा जाए तो हम ये मानते हैं कि ये तो सभी को होता है, समाज में इस तरह की विसंगति फैली हुई है। पर क्या ये बीमारी है? कई बार क्या होता है कि रात में आपको खर्राटे आते हैं, रात में आपकी नींद डिस्टर्ब होती है और दिन में हो सकता है कि आप कुछ काम कर रहे हैं, बैठे बैठे सो गए। तो लोग कहते हैं कि ये तो इनकी प्रवृत्ति है, ये जहां भी मौका मिलता है वहां आराम ले लेते हैं जी। पर ऐसा नहीं है। कई बार क्या होता है कि ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया एक स्लीप डिसऑर्डर है जिसमें आपकी रात में सांस रुकने लगती है। तालू का हिस्सा सांस वाली नली से चिपक जाता है तो सांस वाली नली बंद हो जाती है और आप सांस नहीं ले पाते, इसलिए नींद खुलती है। पर इसके बहुत सारे विपरीत परिणाम होते हैं। क्या ये एक सामान्य प्रक्रिया है? नहीं, ये सामान्य प्रक्रिया नहीं है। अगर सांस रुकती है, नींद डिस्टर्ब होती है तो इसका असर पड़ेगा ब्लड प्रेशर पे, इसका असर पड़ेगा आपकी स्मृति पे, आपके व्यवहार पे, आपकी ब्लड शुगर पे, इवन आपके हृदय रोग पे भी इसका असर पड़ सकता है। तो ये एक विकट समस्या है जिसके बारे में जागृति कम है। अगर किसी व्यक्ति को इस तरह की शिकायत है तो ऐसी स्थिति में उसको सही चिकित्सा के लिए सलाह कहाँ से मिलेगी और क्या करना चाहिए? देखिए, ये एक ऐसी समस्या है जिसके लिए सुविधाएं उपलब्ध हैं। पहले क्या होता था कि स्लीप स्टडी या स्लीप लैब बहुत कम जगह उपलब्ध थे। अब तो स्लीप लैब हमीदिया में भी उपलब्ध है और बहुत सारे संस्थानों में उपलब्ध है। तो इसलिए आजकल बहुत ही सरल तरीके से छोटी छोटी मशीनें आ गई हैं। आप फोन करते हैं, लोग आपके घर पर आके मशीन लगा देते हैं। तो उस मशीन से हमें पता चलता है कि रात में सांस कितनी बार रुकी आपकी, जिसको अपन कहते हैं एपनिया हाइपोएपनिया इंडेक्स निकालते हैं। एक पैमाना है सांस रुकने का और नींद के दौरान कितने घंटे हुए, उसके हिसाब से ये पैमाना निकलता है। तो ये जो एपनिया हाइपोएपनिया इंडेक्स अगर 5 के ऊपर हो जाता है और रात में आपकी एक बार नींद खुली है और आप महसूस करते हैं कि हाँ नींद खुली थी मेरी, तो उसको हम सिग्निफिकेंट मानते हैं और फिर हम आपका इलाज करते हैं। इलाज की सुविधा भी बहुत अच्छे तरीके से उपलब्ध है। एक सीपैप नाम की मशीन होती है जो कि पहले काफी बड़ी थी, बहुत इनकन्वीनियंस होता था, लोगों को ऐसा लगता था अरे भाई ये तो बहुत बड़ा मुसीबत है जी। पर अब एक मोबाइल की साइज की वो मशीन उपलब्ध है और आप कीमत की बात करेंगे तो 50-60 हजार रुपए की कीमत में उपलब्ध है। जिनको तकलीफ है लोग तो मोबाइल खरीद लेते हैं 50-60 हजार। सच बात। तो उस हिसाब से आज थोड़ा सा महंगा जरूर है पर इतना भी महंगा नहीं है कि आप उसे अपने पास ला नहीं सकते। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर इस चीज की अधिकता बढ़ जाती है तो ऐसी परिस्थिति में क्या जो डायबिटीज के मरीज हैं उनको कितना घातक हो सकता है? ये डायबिटीज के मरीज में स्लीप एपनिया की बीमारी बहुत कॉमन है। जब आप देखेंगे कि कई बार ऐसा होता है कि इंसुलिन की मात्रा बढ़ने लगती है, शुगर कंट्रोल नहीं हो रहा, दवाइयां आपकी बढ़ने लगती हैं, शुगर कंट्रोल नहीं हो रहा है फिर भी, और आप विकट स्थिति में आने लगते हैं, पैरों में सूजन आने लगती है, सांस भरने लगती है। तो कभी कभार जब हमें ऐसी स्थिति बनती है तब जांच करके हम देखते हैं और जब मशीन लगाते हैं तो आप विश्वास नहीं करेंगे कि कई ऐसे पेशेंट हैं जिनका इंसुलिन की मात्रा घट जाती है, दवाओं की मात्रा घट जाती है। पहले सारी दवाओं के साथ शुगर 300-400 हो रहा है और अभी सामान्य होने लगता है। तो इस प्रकार के अभूतपूर्व परिवर्तन अगर सही तरीके से मरीज का परीक्षण किया जाए तो हो सकते हैं। इसलिए डायबिटीज का इसका संबंध सीधा सीधा है। इसलिए डायबिटीज से होने वाले जो दुष्परिणाम है वो भी रोकते हैं, तो उससे भी संबंध है सीधा सीधा। तो आपको अगर स्लीप प्रॉब्लम है तो आप अपने विशेषज्ञ को दिखाएं, हार्मोन रोग विशेषज्ञ को दिखाएं, वो आपको सही दिशा देंगे। और अगर केवल स्लीप का प्रॉब्लम है और डायबिटीज नहीं है तो आप सांस के विशेषज्ञ को भी दिखा सकते हैं। हम उम्मीद करते हैं हमारे श्रोता इस कार्यक्रम को सुनकर निश्चित ही इसका लाभ लेंगे। इस संबंध में और भी अधिक विस्तार से जानकारी के लिए आप हमें फोन भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप भी कर सकते हैं।